Good to see. I know. We've been missing each other. Yes. For a very long time. This is the 6th edition. Right. It has grown leaps and bounds. What do you have to say? I was just telling my son that it is amazing because, you know, I'm part of the North Bengal Durga Puja, which is like 75 years old, and this is 6 years. And there's basically, we are all there with her, with Shomu, but there's this one lady who is so dynamic and she surprises us, you know, because we think it's something very difficult, not able to manage, and last minute, in 15 days, 20 days, she just manages, and I'm so impressed. You know, little glitches are there everywhere. Even when I do the Om Puri, you know, memorial lectures, with all the 1 month planning, there's still some glitches. And this was wonderful because in the morning, there was beautiful Anjali. There was, you know, Aarti, Bhog, the lovely Bhog we had. And in the evening, she's got together everyone. And it is so nice. Seriously, it is lovely. I mean, last year, I think 2 years back, she had a bigger one in that in the grounds. Of course, now COVID, people are also much less. I remember last year there was a stampede here, you were there. But still then, we are moving out. We are taking all the social precautions. See, I have my mask. I'm just taking it out because of this. But I just hope that... So, I grew up in Calcutta, I'm from Kolkata, and Saraswati Puja we looked forward because, you know, Ber jo hota hai, cool, hum log cool bolte hai, Ber bolte hai, so we were banned because that was one thing, we were banned, we couldn't eat cool or Ber till Saraswati Puja, and after the Puja we were all running after the school ka chutney and Ber, and of course, you know, we used to take our books and pens, especially the pens which we would give write our exams with, we would put it in Ma Saraswati's you know, charan. And today my son, he had his exams, of course, online, and while he was giving his exams, he couldn't make it in the morning, so I took his two pens and I put it on the charan and I gave it to him for his this thing. And he specially come today because one proud moment is, he has become the world topper from the London School of Economics this 2020 in development management. So that is again Ma's blessings. He will actually, he's been interested in filmmaking and acting, but his father always, Omji always told him, I'm from NSD, then I went to FTI, 5 years of theater and film. And at the same time, I have graduated from, I had a graduation. So you must be a graduate. So he joined LSE. And unfortunately, the last year was online. But he's become a world topper. So he's represented, he's done the country proud. And all because of Ma Saraswati. So I'm very, very, this time, you know, it's an extra special feeling. Thank you so much. Thank you. God bless. Bye. Thank you. First of all, yes, Sonu ko congratulate karna chahungi ki 6th year kar rahi hai, bhagwan kare wo aise hi karti rahe. And every year, I don't know, mata ka bulawa aa jata hai. I am shooting for my show Ranju ki Betiya, we started from yesterday. To roz main Naigaon mein hoti hu. But coincidentally, आज मेरी छुट्टी है and I remember that I had to go, and I am a very Durga Maa Bhakt, Saraswati Maa Bhakt, so I always come here and I am glad that I made it today and always there for this kind of function. And Sonu does so much good work, social work for the people, and my support is always there for her, so I can just say that. And today is, I think, Vasant Panchmi, so everyone, I'm wishing happy Vasant Panchmi. Festivals, yeah. Memories.
It's so I see. Obviously, our India is popular because of our culture and because of festivals and all. हमारी अपब्रिंगिंग ही ऐसी रही है, चाहे वो नवरात्रि हो, गणेश पूजा हो या दिवाली हो, कुछ भी हो, वी ऑलवेज सेलिब्रेट फेस्टिवल एंड एक अजीब सा खुशी सा पॉजिटिव सा माहौल लगता है. एंड कोइंसिडेंटली आई एम प्लेइंग अ बंगाली कैरेक्टर इन माय सीरियल, सो मैं तो पहली बार बंगाली प्ले करी, बट मैं हमेशा से फॉलो करती आ रही हूँ, तो अच्छा लगता है लोगों से मिलना जुलना होता है, वरना कहाँ हम मिलते हैं, इसी बहाने हम सब मिल लेते हैं. सो दैट्स ऑल आई कैन से एंड कंग्रेचुलेट टू एवरीवन. थैंक यू सो मच हैविंग मी फॉर यू एंड वॉच रंजू की बेटिया ऑन दंगल चैनल मंडे टू सैटरडे 9:30. ऑनेस्टली स्पीकिंग पहले नहीं करी थी, लॉकडाउन में बहुत टीवी देखा था. सो जब वो चैलेंजर्स आए थे, माय फ्रेंड कश्मीरा विकास एंड एवरीबडी वाज देयर, सो थोड़ा इंटरेस्टिंग हो गया था. सो आई वाज वाचिंग फॉर देम एंड फिर जब एक एक करके सब आउट हो गए एंड देन व्हेन आई स्टार्टेड शूटिंग तो वो आई लॉस्ट द टच. बट इफ यू आस्क मी आई नो द नेक्स्ट क्वेश्चन इज हूज योर फेवरेट. सो माय फेवरेट इज़ अली बिकॉज सम हाउ आई फील ही इज़ वेरी ऑनेस्ट. मुझे अली और उसकी गर्लफ्रेंड दोनों ज़्यादा अच्छे लगते थे. जैस्मिन, आई थिंक जैस्मिन इज़ नॉट देयर. अली, आई वोट फॉर अली बिकॉज he is very honest whatever he is, but I lot of he's gone out and came back and everybody is like that. Ijaz was also a good contestant but Ijaz bhi chala gaya, so I don't know. Yeah, if I see the consistency continues to Rubina rahi hai, so you can't say anything, but my favorite is Ali. Thank you so much. Thank you. माँ का लाइट नहीं हो रहा. दीपशिका जी, थैंक यू वेरी मच. दीपशिका प्लीज कम. ग्रुप डांस ओके. नाउ द टाइम फॉर अ ग्रुप डांस. हमारे चार जेनरेशन के लोग एक साथ नृत्य करेंगे. द ब्रिज बिटवीन द जेनरेशन. नॉर्मली हम जेनरेशन गैप की बात करते हैं, पर यहाँ पर द ब्रिज बिटवीन द जेनरेशन की बात हो रही है. एंड ये ग्रुप डांस में जो शिरकत करने वाले हैं, प्लीज स्टार्ट. And art and media culture, so it's always a pleasure to take the blessing of Ma, and I see every time she's scaling her whole event up. Unfortunately, due to COVID, I think she had to like make it simpler, but I'm glad that there's a huge turnout and there is an entertainment program and there is this huge amount of press and there's Parul. Sorry. So yeah, being a Bong, like I said, it was always like a mandate that we had to attend these four things in the year. So Saraswati Puja back then also was huge. I mean, I didn't even know I was going to get into the media and art and culture side of it. But I'm glad with the blessings of Ma, we are here, and she'll always be an integral part of our life and our prayers. Thank you. देखिए, जब आज से एक डेढ़ महीना पहले जब हमने सोचा कि यार इस बार भी हमें सरस्वती पूजा करनी है, सिक्स्थ ईयर है, तो इट वाज रियली टफ बेस्ड ऑन द सिचुएशंस, बेस्ड ऑन द एकेडमिक एंड एवरीथिंग. इट वाज रियली रियली टफ फॉर एवरीवन. एंड देन एट दैट पॉइंट ऑफ टाइम वी अंडरस्टैंड कि यार लेट्स हैव सम गेट टुगेदर, इट्स अ पूजा, लेट्स कनेक्ट एंड लेट्स सी हाउ इट कैन बी डन बेटर.
सो हमने काफ़ी मेहनत करी पिछले एक महीने में, सोमू ने, मैंने और बाकी जितने क्रिएटिव कनेक्शंस के मेंबर्स हैं सब ने बहुत मेहनत करी, किंगशुदा ने और सारे ये मेंबर्स हमारे साथ के हैं, ज्योति जी और दीदी हमारी, ये सब इन्होंने मतलब आइए प्लीज़। तो आप लोग देख ही रहे कितना अच्छा से हमने ये ऑर्गेनाइज़ किया। थोड़ा सा दिल में दुख था कि कोविड है और काफ़ी टफ सिचुएशन है, लेकिन फ़ंड अरेंज करना थोड़ा हमारे लिए चैलेंजिंग हुआ इस साल और सबके लिए चैलेंजिंग तो है ही, नो डाउट। तो हमने सोचा कि ठीक है, स्पॉन्सर्स चाहे हमें मिले ना मिले, हम आपस में कंट्रीब्यूट करके ये प्रोग्राम करेंगे और इसको हम और आगे तक लेके जाएंगे नेक्स्ट ईयर। एंड रेस्ट इज दीज टू गर्ल्स, प्लीज गर्ल्स, यस, नो, दीज आर मोर एक्टिव मेंबर्स ऑफ आवर्स। No, I mean, he's active, Mr. Mohit Sharma, and of course, above all, Shomu Sharma, Moitra is too good. We are like an extended family and united family, and she does a lot for downtrodden people. Even during the lockdown, she helped everybody, even strangers on the road. I mean, she would send off fashion to the poor people. She used to visit the huts also. And she's done a lot. And this Ma Saraswati, we just started casually about 6 years back, and this is our 6th year. And we hope to continue as long as we live. As long as we live. Yeah. Yes. It's the 6th year. Every year we have been celebrating, and this year too we have celebrated in full blast. I'm really happy about that, but we could do it. ये बहुत अच्छी बात है कि हम ये कर पाए। और जैसे इन्होंने बोला सुबह, और जो कोविड के टाइम पे जो 5,000-6,000 लोगों को हमने खाना खिलाया और जितना मेडिकल सर्विसेज हम दे सकते थे, जो रोड पे रहते हैं या जो जिनके ऊपर छत नहीं है, उनको क्रिएटिव कनेक्शंस ने काफ़ी हेल्प करी, नॉट ओनली इन मुंबई बट इन कलकत्ता ऑल्सो। सो लेट्स ट्राई एंड लेट्स कंटिन्यू एंड लेट्स गेट टुगेदर टू मेक इट मोर बेटर। थैंक यू। United we stand. सब मिलके यही कोशिश किया है शुरू से लेके अभी तक, और आगे कोशिश करेंगे कि इसको और आगे बढ़ाएं और लोगों के लिए कुछ कर सके, और ये जो प्रोग्राम हमारा हो रहा है इसको और आगे बढ़ाएं। बस आप लोग साथ दीजिए। जय माँ सरस्वती। जय माँ सरस्वती। यहाँ पर ओके मैम, फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू आशानर, एंड 6th ईयर ऑफ सरस्वती पूजा हो रहा है, कितना ग्लैड फील कर रही है दैट यू बीन पार्ट ऑफ इट। मैं बहुत खुश हूँ क्योंकि सरस्वती पूजा तो इट इस आई थिंक सबके लिए करना चाहिए, सबको ये करना चाहिए, स्पेशली फॉर आर्टिस्ट म्यूजिशियन, कि संगीत की देवी, बुद्धि की देवी, ज्ञान की देवी, सरस्वती पूजा तो होना ही चाहिए। और आई एम फ्रॉम कोलकाता, तो कोलकाता में हम लोग बचपन से सरस्वती पूजा करते आए हैं, बहुत एक्साइटेड हो जाते हैं क्योंकि इट वॉज़ द मेन पूजा फॉर अस स्पेशली एज ए सिंगर। तो आई मतलब मेरे लिए तो सरस्वती माता ही सब कुछ है, और मैं बहुत खुश हूँ कि यहाँ पर सोमू मित्रो जो है, इन्होंने इतना अच्छा इनिशिएटिव लेके इतना अच्छा से पूजा अरेंज किया है, और सबको लेके एकदम ज़ीरो से उन्होंने इतना अच्छा से आज इस मुकाम तक पहुँचाया। हमेशा सोमू के साथ हैं, सपोर्ट करते हैं, और सब लोग कर रहे हैं, बहुत अच्छा लगा। कि कोरोना वायरस उन लोगों के बारे में क्या कहें, एक्चुअली दे आर द कर्मवीर, दे आर द मेन पर्सन जो बिना परवाह किए अपने लाइफ को जोखिम में डाल के इतना प्रॉब्लम में भी उन्होंने साथ निभा रहे हैं। इट्स रियली अप्रिशिएट, मतलब आई अप्रिशिएट दैट, और बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत ऐसे काम करते रहें, हम सब भी साथ हैं। थैंक यू सो मच, नमस्कार, जय माँ सरस्वती। बेटर, चलो जरा बाल ठीक कर लूँ। हाँ जी, क्या कहना चाहेंगे आप?
देखिए पूर्णिमा जी का हमारा यानी दिलीप सेन समीर सेन का साथ, जब हम भी पिकअप में थे ये भी पिकअप में थी, तो ये समझ लीजिए कि जब दो अच्छे स्टार मिलते हैं तो उसमें चमक, एक बड़ी प्यारी चमक होती है। और पूर्णिमा जी मेरी लाडली बहनों में से एक बहन है और हमने बहुत अच्छा साथ में काम किया। मुझे आज बड़ा उन्हें देख के मतलब फ़ख्र हुआ अपने आप पे भी कि कलाकार कभी बूढ़ा नहीं होता। जिस तरीके से लता दीदी की आज भी आवाज़ वैसी है, आशा जी की वैसी है, अनुराधा जी की, मगर पूर्णिमा जी की आज भी वही आवाज़ है, वही ताकत, वही जोश जो मेरी फिल्मों में उन्होंने गाने गाए थे। तो मैं आप लोगों के समक्ष यही कहना चाहूँगा आपके ज़रिए पब्लिक को कि भाई कलाकार कभी बूढ़ा नहीं होता है, बस उसको प्यार की ज़रूरत होती है और हमें प्यार मिलता ही रहना चाहिए। और कहीं ना कहीं जैसे उन्होंने अपनी बुक में लिखा है कि मैं जद्दोजहद से वापस यहाँ तक पहुँची हूँ, तो मैं समझता हूँ कि कलाकार का अगर जीवन उठक पटक वाला ना हो तो कलाकार नहीं होता। और हम लोग जैसे मैं एक संगीतकार के नाते जब हम कोई फिल्म हमको मिलती है तो उसमें अमूमन 5-6 सिचुएशन कॉमन होती है। रोमांटिक गाना होगा, छेड़छाड़ गाना होगा, मतलब हस्की गाना होगा, सेंसिटिव गाना होगा, मगर कभी कभी सैड सॉन्ग भी आ जाते हैं तो हम लोग उसको भी निभाते हैं मतलब फिल्म के हिसाब से। तो कभी हमारा जो असली जीवन है वही है कि कभी हम बहुत खुश होते हैं, कभी थोड़े सैड होते हैं, मगर सैड हमारे पास ज़्यादा दिन नहीं रह सकता। हम उसको उस सूरज की तरह समझते हैं, रात की तरह, कि सुबह तो आएगी। और वो कलाकारों के जीवन में आती है और मुझे खुशी है कि आज बसंत पंचमी के दिन इतने बड़े दिन को उनको ऑनर किया गया और उनकी बुक को लॉन्च किया गया और मुझे यहाँ आने का मौका मिला। तो मैं इसके लिए सोमा जी को और पूर्णिमा जी को बहुत बहुत बधाइयाँ दे रहा हूँ, और ख़ास करके आपके सारे जो चैनल वाले आज आए हुए हैं, माफ़ कीजिएगा, बुरा नहीं मानिएगा, इतना तो मैंने आप लोगों को और किसी फंक्शनों में भी नहीं देखा कि इतनी सारी भीड़ चैनल की हो, कि जितनी ऑडियंस है उतनी चैनल, मतलब ये आप लोगों का प्यार है कि पूर्णिमा जी के प्रति, सोमा के प्रति और आज के दिन के प्रति, तो मैं बहुत खुश हूँ। नहीं अब क्या लॉन्च हुई है बुक, अभी अंदर क्या है ये तो मैंने सुना नहीं, देखा नहीं, मगर हाँ उनकी दो बातों से मैं थोड़ा भाप गया ये कि उन्होंने कहा कि मेरी जो उतार चढ़ाव की जर्नी है वो मैंने इस बुक में लिखने की कोशिश की है। तो मैं समझ सकता हूँ कि एक औरत की व्यथा, क्योंकि औरत हमारे हिंदुस्तान में, औरत को हम माँ भी मानते हैं, बहन भी मानते हैं, बेटी भी मानते हैं, दुर्गा भी मानते हैं, शक्ति मानते हैं, और इसमें कोई शंका नहीं है कि सृष्टि की रचना में या जिस भी चीज़ में मानिए आप, तो स्त्री प्रधान है। तो मैं नहीं समझता हूँ कि स्त्री को कभी सैड होना चाहिए, मगर पूर्णिमा जी ने अपना अनुभव रखा है और हमारी बहुत बहुत उनको दुआएं हैं कि ईश्वर उनको जो भी उनके दिल में कसक है, क्योंकि कलाकारों में ये अक्सर होता है कि जब वो थोड़ा सा हम हटता है तो उसके पास, क्योंकि हमारे पास काम है तो हम जिंदा हैं, तो जिस व्यथा को गा रही थी या महसूस कर रही थी, तो कहीं ना कहीं ये ज़रूर है कि इतनी हिट सिंगर होने के बावजूद भी ये जनरेशन में उनको इतना मौका नहीं मिला। तो मैं समझता हूँ कि ये कहीं ना कहीं चुभ रहा है, मगर मैं उनको इस बात का वादा दिलाता हूँ आपके चैनल के थ्रू कि पूर्णिमा जी, हम दिलीप सेन समीर सेन आपके साथ दोबारा काम करेंगे और आपकी जो बुलंद आवाज़ है उस बुलंद आवाज़ को दोबारा हम लोगों तक पहुँचाएंगे। कोरोना के लिए तो कोई गाना होता नहीं, कोरोना के लिए तो रोना ही होगा। हाँ मगर आज जो बसंत पंचमी का दिन है हमारे, और सोमा ने जो ये किया है, सोमू ने, और आप यकीन मानिए जिस हिसाब से अंदर सारे लोग आए हैं, तो मुझे तो नहीं लगता ये जो लिबास ढाका हुआ मुंह पे मास्क का, वो तो ज़रूरी है, एक तरीके से पाबंदियाँ रखनी चाहिए, मगर ऐसा कुछ मुझे महसूस नहीं हो रहा। आप मेरे मुँह से भी महसूस कर सकते हैं, मैं भी मास्क लाया हूँ, मेरा मास्क है, मगर मैंने यहाँ आके उतार दिया जब देखा किसी ने नहीं पहना है। तो बाकी मैंने देखा है प्रोग्राम बहुत लाजवाब प्रोग्राम है, इतनी शॉर्ट नोटिस पे, इतनी छोटी सी जगह में, ऐसा लग रहा है मुझे कि कोई बहुत बड़ा भव्य प्रोग्राम हो रहा है। और इसमें हमारे एरिया की जो भारती जी हैं वो यहाँ आई हुई है, उन्होंने शो को उद्घाटन किया, तो बहुत बड़ी बात है हम लोगों कलाकारों के लिए कि भारती जी कलाकारों को बहुत प्यार करती है, समय समय पर कलाकारों का प्रोत्साहन करके उनका हौसला बढ़ाती है, और ख़ास करके मीडिया लोग जो बढ़ाते हैं तो हमें बड़ी खुशी होती है। आई होप कि आप लोग भी इसी तरीके से खुश रहो,
और आने वाला जो 2021 है हमारा, ये जो चल रहा है और आने वाले जो दिन है वो और भी खुशहाल होंगे, क्योंकि जो कोरोना का डर था वो 2020 में ख़त्म हो चुका है, मगर पाबंदियाँ और डिस्टेंस अभी तक ख़त्म नहीं हुआ है। तो वो हमें मानते हुए, सरकार की गाइडलाइन को मानते हुए हमें आगे बढ़ना चाहिए। थैंक यू।